Hello friends, welcome back to my channel. This is Padmini from Padmini Kids channel. सो फ्रेंड्स, आजकल शुरू हो गई है बारिश की सीजन। बारिश होने की वजह से हमारे वेदर में नमी आ जाती है और इस वजह से हमें कोल्ड की प्रॉब्लम होती है और बहुत सारा छींक आती है और सर्दी लग जाती है, खास करके बच्चों को भी। आज मैं लेके आई हूँ बहुत ही सिंपल नुस्खा जिसे आप इंस्टेंटली अपने बच्चों को केयर कर सकते हैं। और ये आयुर्वेदिक होने के कारण, हर्बल होने के कारण इसमें कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है बल्कि बेनिफिट्स होते हैं। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। लेट्स गेट स्टार्टेड। वैसे बारिश हमें अच्छी लगती है, लेकिन उसके साथ हमें बहुत सारी प्रॉब्लम्स होते हैं, जैसे कि खांसी होना, कफ हो जाना या फिर थ्रोट में प्रॉब्लम होना और छींक आना और ज़्यादातर नाक से बहना, खास करके बच्चों का। बच्चा हो या बूढ़ा हो या फिर कोई भी औरत हो, सभी के लिए एक बहुत ही सिंपल देसी नुस्खा लेके आई हूँ, जिसे आप अपना के अपना जो है कफ और खांसी को काशी से छुटकारा पा सकते हैं। साथ ही अगर फीवर है उसकी वजह से, कोल्ड की वजह से, तो वो भी हट जाएगी। उसके लिए हमें चाहिए जो है हरीडा होता है, उसे लेना है। ड्राई होते हैं और ड्राई ही लेना है और उसको जो है पाउडर बना लेना है, या फिर आप पाउडर फॉर्म में मार्केट से ले सकते हैं। उस पाउडर में आपको मतलब 1/4 चम्मच हरड़ के चूर्ण में शहद मिलाकर चाटने से बसंत ऋतु में होने वाले कफ, बुखार तथा खांसी आदि में बहुत आराम मिलता है। फ्रेंड्स, क्योंकि विटामिन सी होती है हरड़ में और ये एंटीऑक्सीडेंट भी होती है और एंटी इन्फ्लेमेटरी भी। इसे अगर आप लेते हैं तो ये आपके बॉडी में हीलिंग कंडीशन को बढ़ाती है और पेन से रिलीफ देती है। साथ ही एलर्जी और इनडाइजेशन से भी आपको रिलीफ देती है। फ्रेंड्स, ये बहुत ही कारगर है और हमारी देसी नुस्खा है और बहुत ही सिंपल है। और उसे अगर आप खांसी और कफ के टाइम में लेते हैं तो ये आपको रिलैक्स करेगी, हील करेगी, उसे केयर करेगी और फिर आपको मिलेगी एकदम शानदार सीजन, स्प्रिंग सीजन और एकदम एंजॉय करने वाले सीजन। फ्रेंड, दैट्स द वीडियो। थैंक्स फॉर वॉचिंग। फिर मिलेंगे। बाय, टेक केयर एंड गॉड ब्लेस यू ऑल।